Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल ट्रू मेडी इन्फो में। आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम बात करेंगे कोल्ड और फीवर में यूज़ होने वाली टैबलेट सिनारेस्ट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे सिनारेस्ट टैबलेट के बारे में, जानेंगे इससे जुड़ी सभी जानकारियाँ, इसकी यूसेज, इसकी डोसेज, इसके ब्रांड, रेट, MRP आदि के बारे में बात करेंगे। तो पूरी जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। आइए चलते हैं सिनारेस्ट टैबलेट से जुड़ी कुछ जानकारियाँ। दोस्तों, आज हम बात करें सिनारेस्ट टैबलेट के बारे में। तो जानते हैं पहले इसके सॉल्ट के बारे में। इसके अंदर जैसे कि आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे सॉल्ट, पैरासीटामोल, फेनिफ्लैरिन और क्लोरफेनामाइन। जी हाँ दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इसके यूसेज के बारे में। तो जो इसमें पैरासीटामोल है, ये तो आपको पता ही होगा कि फीवर के और पेन के काम आता है। जो फेनिफ्लैरिन है, ये बेसिकली ज़ुकाम के लिए यूज़ किया जाता है। और क्लोरफेनामाइन जो है, इसका यूज़ खांसी में भी किया जाता है और साथ ही ज़ुकाम को भी ये सही रखने में, जल्दी ठीक करने में मदद करता है। तो अब बात करते हैं इसके यूसेज की। तो सिनारेस्ट टैबलेट का उपयोग लोगों द्वारा ज़ुकाम, सर दर्द में आप लोग कर सकते हैं इसका यूज़। आँख से पानी आना है तो भी उसमें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको गले में, नाक में कुछ खुजली हो तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही फीवर भी हो और छींक आने में भी इसका यूज़ किया जा सकता है। साथ ही होने वाली जो मौसम के चेंज होने पे जो भी वायरल होता है, या सर्दी, ज़ुकाम, बुखार चलता है, या फिर कोई कंजेशन की आपको दिक्कत होती है, तो उसमें भी इसका यूज़ किया जा सकता है। जी दोस्तों, अब बात कर ले इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इससे कुछ लोगों को नींद जैसी दिक्कत आती है। इसको सेवन करने के बाद नींद जैसे ड्राउजीनेस फील होती है। साथ ही चक्कर और बेचैनी जैसे लक्षण भी सामने आए हैं। जी दोस्तों, अब बात कर लें इसके डोसेज के बारे में। तो डॉक्टर के अनुसार जो इसकी डोसेज है, वो सुबह शाम एक गोली खाना खाने के बाद दी जाती है। साथ ही बात करें इसके ब्रांड और रेट की, तो ये सेंचोर कंपनी का ब्रांड है, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। सेंचोर फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा निकाला गया है ये मार्केट में। अब बात करें इसके पैकेजिंग की, तो ये 15 गोली की पैकेजिंग है, जिसका रेट लगभग है 91 रुपीज़। जी हाँ दोस्तों, 91 रुपये MRP है इसकी। किसी भी दवाई का सेवन करने से पहले डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, कुछ नई दवाइयों के साथ। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।